दोस्तों, अगर आप लोग फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं और आपको नहीं पता है कि इसे कैसे डाउनलोड करना है, तो दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग जो है फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों चलिए बिना देर की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल हुआ हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल के बटन जरूर दबा दीजिएगा। और दोस्तों एक लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए बिना देर की वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले दोस्तों हमें प्ले स्टोर ओपन करना है। और दोस्तों यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन है, देखिए सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों एक बार टच करेंगे और टच करने के बाद दोस्तों आपके पास ऑप्शन आ जाता है टाइप करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप करना है फनी साउंड इफेक्ट्स, इतना दोस्तों टाइप करके सर्च करना है। देखिए दोस्तों मैंने पहले से यहाँ पे टाइप किया हुआ सर्च किया हुआ था टाइप करके, तो दोस्तों मेरे यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, मैं सर्च नहीं करता हूँ। अब दोस्तों देखिए जब आप सर्च कर देते हैं ना तो आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है ताकि आपका जो है संपूर्ण जितने भी दोस्तों फनी साउंड इफेक्ट्स होते हैं वो आपको मिल जाए। दोस्तों इसके लिए दोस्तों आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। एक दोस्तों ये है नाइजेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स और एक है दोस्तों ये वाला रियल मनी का डाउनलोड फनी साउंड इफेक्ट्स। अगर आप इन दोनों को डाउनलोड कर लेते हैं ना तो आपको दोस्तों जितने भी साउंड इफेक्ट जरूरत पड़ती है ना सारे के सारे मिल जाएंगे। अब दोस्तों इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक ओपन का ऑप्शन है। मैंने इसे पहले से डाउनलोड कर रखा है इसलिए यहाँ पे दोस्तों ओपन का ऑप्शन है। आपके पास इंस्टॉल का ऑप्शन है, वहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन पे क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना। अब दोस्तों से मैं ओपन करके दिखाता हूँ आपको यहाँ पे दोस्तों कैसे कैसे जो है आपको साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा हम लोग वेट कर लेते हैं। अब दोस्तों देखिए कुछ पल में खुलने वाला है। देखिए दोस्तों खुल के रेडी हो चुका है पेज। तो देखिए यहाँ पे इसे चलाकर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके जो है दोस्तों आपको फनी साउंड मिल जाते हैं। मैं आपको सेकंड वाला चलाकर दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए अगर आप लोग कुछ इस तरीके फनी साउंड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिंपली डाउनलोड पेज पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करेंगे। देखिए दोस्तों जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके पास इस तरह इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड MP3 हेयर पे क्लिक करेंगे ना तो आपका जो है देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है डाउनलोडिंग फाइल। दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। देखिए यहाँ पे सिंबल है डाउनलोडिंग का, देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो रही है। देखिए दोस्तों ये डाउनलोड हो रही है और दोस्तों आपके पास ये डाउनलोड हो जाती है।